my channel. So today's video is very special for all the moms to be or all the new mommies, because in this video I will be discussing that all the essentials and necessary things which we need to buy for our newborn babies. So as a mother of a 2 years old, I have experience of all those things which are extremely necessary, which we should be buying before our delivery, and all the things which we can buy later, and some things which are not essential but which are for our luxury, or extra things which we can buy later also. So I will be only focusing on a checklist which you should be making before your delivery, so that you are well prepared and well planned and assemble all the things when you are bringing your baby to the home, and all those things which are extremely necessary, so that you can avoid the last minute rush and completely focus in comforting and caring for your baby. Okay, so let's get started. And guys, I will also put this checklist in the description box, so you can see there as well. For making you easily understand, I have categorized these checklists in following manner, like bedding, diapering, clothing, and baby bathing and cleaning, and next is baby caring, and last is baby feeding. So all the things will be arranged in that manner. So first thing is baby bedding. Bedding is very important, and that is the first thing which you require when you bring your baby to the home. So for the bedding, first of all, I will be showing you a cushion bed which I have bought from my child, and it is also having a net over it. So this is the kind of bedding which I have bought for my child 2 years back, and it comes with a cushion as well, and there is a side arms as well. You can see like this. This is the bedding, and it is covered with a zip, so that you can your child will be safe from mosquitoes as well. And it is very important to buy a separate bedding for your child. If you are buying a baby cot or a crib, then that is a separate thing. Delicate hote hain babies. अगर आप टर्न कर रहे हैं बाय चांस आपका हैंड या आप बेबी पे कहीं किसी भी तरह से टच हो गए और बेबी डिस्टर्ब भी हो सकता है, तो इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट कि न्यू बॉर्न बेबी बहुत डेलिकेट होते हैं, बहुत सेंसिटिव होते हैं, तो उनको प्रॉपरली एक बेडिंग दी जाए, वो बहुत इंपॉर्टेंट है. और ये सबसे ईजीएस्ट तरीका है बेडिंग देने का. एक तो इसमें नेट है, आपको अलग से नेट लगाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, तो ये बहुत सेफ रहेगा और ये अप टू 6 मंथ्स तक ईजिली आपके काम आएगा. और अगर आप सेकंड थिंग इज अगर आप बेबी कॉट ले रहे हैं, तो उसके लिए आपको अलग से मैट्रेसेस लेनी पड़ेंगी. एंड थर्ड थिंग, वेरी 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 एसेंशियल, जो अब तक मेरे यूज हो रहा है, दैट इज बेड प्रोटेक्टर्स. सो आई शो यू अ बेड प्रोटेक्टर. दिस इज द बेड प्रोटेक्टर जो मैंने बाय किया था. ये बहुत स्मॉल साइज का बेड प्रोटेक्टर है. इसमें मीडियम साइज भी आता है, लार्ज भी आता है, और एक्सेल भी आता है. जो इसमें सबसे बड़ा साइज है, वो पूरे बेड को प्रोटेक्ट करने के लिए यूज होता है. आई विल डेफिनेटली सजेस्ट यू टू बाय दैट. ये जो स्मॉल साइज का बेड प्रोटेक्टर है, ये आप अपनी जो बच्चे का जो बेड है, या जब आप बच्चे को कहीं बाहर लेके जा रहे हैं, या किसी और रूम में आपने बच्चे को कैरी करना है, तो ये आप वहां पे यूज कर सकते हैं. लेकिन अपने बेड को प्रोटेक्ट करने के लिए, फॉर एनी स्पिल आउट्स, जरूरी नहीं है कि बच्चा सूसू कर रहा है, आपने उसको डायपर नहीं पहनाया हुआ, आप नैपीज यूज कर रहे हैं, तब भी बेड प्रोटेक्टर आपके जो मैट्रेसेस है उसको सेफ रखेगा. एंड सेकेंडली, ये आप छोटा वाला बेड प्रोटेक्टर तो आप डेफिनेटली जब भी बच्चे को कहीं कैरी कर रहे हैं, या आप यूज कर सकते हैं. ये बहुत इजीली जो वाटर है उसको सोक कर लेता है और ड्राई रहता है. एंड सेकेंडली, ये डिफरेंट डिफरेंट कलर्स में आता है. ये बेबी हग का बेड प्रोटेक्टर है. ये मैंने फर्स्ट ट्राई से बाय किया था. एंड जो मैंने आपको मैट्रेस शो करी थी, जो बेडिंग शो करी थी, वो भी बेबी हग की है. वो भी मैंने फर्स्ट ट्राई से ऑनलाइन बाय किया था. इसके अलावा मैंने एक ये जो है ऐसे डिफरेंट डिफरेंट कलर्स के भी बेड प्रोटेक्टर आते हैं. दिस बेड प्रोटेक्टर आई एम यूजिंग इट टिल नाउ. सो और ये बहुत ज्यादा ड्यूरेबल है. आप इनको मशीन वॉश भी डेफिनेटली कर सकते हैं. थर्ड थिंग विच आई एम शोइंग यू आर द शीट्स. छोटे बच्चे की शीट्स आती हैं, वो हमें कॉटन शीट्स लेनी होती हैं. वो भी आपको ऑनलाइन बहुत ईजिली अवेलेबल है. मैं आपको आई विल शो यू. दीज आर द काइंड ऑफ कॉटन शीट्स विच आई हैव बॉट इट फ्रॉम माई चाइल्ड. और ये जो है
तीन के पैक में आई थी मेरे पास शीट्स। ये भी बेबी हग की हैं, ये बहुत सॉफ्ट हैं, इसमें डिफरेंट डिफरेंट पैटर्न्स आते हैं और ये बहुत असेंशियल है क्योंकि हमने अपने बेबी को, बहुत सेंसिटिव स्किन होती है बेबी की, तो हमेशा कॉटन शीट जो है वो फर्स्ट प्रोटेक्टिव लेयर होनी चाहिए आफ्टर द क्लोथ्स। एंड सेकेंडली बहुत इजीली एयर पास करने के लिए बच्चे को, और बच्चा हमेशा लेटा रहता है ना स्टार्टिंग के जो 0 to 1 months वाला टाइम है, तो बच्चे की बैक पे और उसके ऊपर जो आप रैप कर रहे हो, एक बहुत सॉफ्ट क्लोथ होना चाहिए जो कि कॉटन का होना चाहिए जब भी आप बच्चे को रैप कर रहे हो, ताकि आराम से उसकी स्वेटिंग जो है वो ये सोक कर ले। तो हमेशा बेड प्रोटेक्टर के ऊपर आपको एक ऐसी शीट रखनी चाहिए जिससे कि बच्चा बहुत कंफर्टेबल रहे। इसमें मैंने और भी डिफरेंट टाइप की शीट्स बाय करी थी, ये वाली बाय करी थी, इसमें हेड के लिए एक हुडी भी गिवन है जिसमें आप बच्चे को इजीली स्वैडल भी कर सकते हैं। गाइस स्वैडलिंग के लिए आई विल मेक अ डिफरेंट वीडियो इन विच आई शो हाउ टू स्वैडल अ बेबी। एंड ये आप देख सकते हैं ये बहुत थिक फैब्रिक की है लेकिन कॉटन है और ये डबल लेयर है। यू कैन सी आप इसको, यू कैन यूज इट फ्रॉम बोथ द साइड्स। दिस इज ऑल्सो आई हैव बाय इट ऑनलाइन। दे आर लॉट मेनी टाइप्स ऑफ शीट्स विच आर अवेलेबल। एंड इफ यू डोंट वॉन्ट टू बाई इट फ्रॉम ऑनलाइन, मैंने घर में भी अपनी ये शीट्स बनाई थी तो मैं आपको वो भी दिखा देती हूँ। दिस इज द काइंड ऑफ द शीट विच आई हैव मेड एट द होम। इसमें आपको क्या करना है, एक बड़े साइज की बेडशीट लेनी है, जो भी बच्चों के टाइप की बेडशीट हो जिसमें ऐसे प्रिंट्स हों जो बच्चों के लिए सूटेबल है, वो आप मार्केट से बेडशीट बाय कर सकते हैं। एंड उसको 4 to 6 ऐसी छोटी शीट्स उसमें बन जाएंगी। आप उसके कॉर्नर्स पे ऐसे एक पाइपिंग दे सकते हैं या फिर लेस लगा सकते हैं, तो वो बहुत ब्यूटीफुल शीट्स आप घर पे भी बना सकते हैं। कि गाइज मार्केट में थोड़ा सा कुशनी नीचे बेडिंग आती है, मैट्रेस बोल सकते हैं इसको आप, इसमें आप यहाँ पे देखेंगे साइड में अटैच करने के लिए एक साथ में प्लास्टिक का शीट आता है, दैट इज ऑल्सो अ बेड प्रोटेक्टर। तो वो आप इसके साथ अटैच यहाँ पे कर सकते हैं एंड इसको भी आप नीचे बच्चे के बिछा सकते हैं बहुत आराम से। ये बहुत डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के आते हैं और ये 3 का सेट आता है और इसके साथ एक आपको प्लास्टिक का बेड प्रोटेक्टर मिलता है। यू कैन ऑल्सो बाय दिस थिंग। You should definitely buy some soft towels. So I'll show you one towel. ऐसे तरह के बिल्कुल जो soft towel होते हैं वो आप buy कीजिए अपने बच्चे के लिए, wrap करने के लिए या कभी भी side में रखने के लिए, आपको कुछ भी clean करना है, हमेशा आपके पास छोटे hand towels होने चाहिए। For दिस इज वेरी कंफर्टेबल एंड वेरी सॉफ्ट टॉवल्स, तो हमेशा ऐसे ही टॉवल्स आप बाय करिए। पिल्लो तो हमें नॉर्मल पिल्लो बच्चे के लिए कभी भी यूज नहीं करना है क्योंकि उससे बच्चे की नेक जो है वो शॉर्ट रह जाएगी, लॉन्ग नहीं होगी, ऐसे सब बड़े लोग कहते हैं। तो इसलिए मैंने एक इस टाइप का मसलिन क्लॉथ से पिल्लो बनाया था घर पे, ये आपके जो बड़े हैं घर में जरूर उनको पता होगा। ये हम बच्चे के हेड के नीचे रखते हैं ताकि बच्चे की जो हेड की शेप है वो खराब ना हो। मार्केट में ऐसे बहुत सारे पिलोज आते हैं, आप अगर ये नहीं रखना चाहते और या फिर आपके पास कोई है नहीं घर पे जो ये बना सके, तो आप मार्केट से वो ऐसे वाले पिलोज ले सकते हैं जिससे कि बच्चे की हेड की शेप खराब ना हो। और नेक्स्ट थिंग इज ब्लैंकेट्स। अगर विंटर्स का टाइम है तो आपको ब्लैंकेट्स और क्विट लेनी है, बट इवन इफ इट इज लाइक अ टाइम ऑफ सेप्टेम्बर टू अक्टूबर, तो भी आपको ब्लैंकेट्स की जरूरत बच्चे के लिए पड़ेगी। आई विल सजेस्ट यू टू ऑलवेज कवर योर बेबी 1 layer एक्स्ट्रा देन यू। नेक्स्ट कैटेगरी इज डायपरिंग। सो फर्स्ट थिंग इज, अगर आप डिस्पोजेबल डायपर्स बच्चे को पहनाना चाह रहे हैं तो आप न्यू बॉर्न के टाइम पे हमेशा डायपर पहनाने से पहले बच्चे को पहले कोकोनट ऑयल लगाएंगे और उसके बाद अगर आप बोरोलीन यूज करते हैं तो कभी भी आपके बेबी को बिल्कुल भी रैशेज नहीं होंगे। मैंने जब भी बच्चे को डायपर पहनाया, मेरे डॉक्टर ने मुझे हमेशा सजेस्ट किया था कि पहले कोकोनट ऑयल लगाना है और फिर बोरोलीन लगानी है, तो मैंने कोई भी एक्स्ट्रा रैश क्रीम कभी भी बाय नहीं करी और ना ही मुझे यूज करने की जरूरत पड़ी, बिकॉज एवरी टाइम जब भी मैं बच्चे को डायपर बनाती थी मैं ये दो चीज जरूर करती थी। फ्रॉम 0 to 1 month तक मैंने जब भी बेबी को क्लीन करना होता था डायपर उतार के, तो कभी भी मैंने वाइप्स नहीं यूज करी। आई ऑलवेज यूज अ कॉटन बॉल एंड सम वॉर्म वाटर। सो सबसे पहले मैं वॉर्म वाटर अपने पास हमेशा रखती थी, उसमें मैं कॉटन बॉल्स यूज करती थी और उससे मैं बच्चे को वाइप करती थी।
And if you want to buy the wipes, then it's fine. After that, I have bought a wipes as well. तो मैंने बेबी हग और कीकू की वाइप्स बाय करी थी एंड दे आर वेरी नाइस. यू कैन बाय दैट. सो नेक्स्ट थिंग इज नैपीज. तो आप कॉटन की नैपीज बाय करिए अपने बच्चे के लिए. कॉटन की नैपीज ऐसे डिफरेंट डिफरेंट टाइप की आती हैं, जिसमें ये लंगोट भी बोलते हैं इनको. ये भी मैंने बेबी हग की बाय करी थी. जो ये नैपीज हैं ये ऐसे स्क्वायर शेप में भी आती हैं और वी शेप में भी आती हैं. और सेकेंडली ये जो थ्रेड वाली है ये वाली भी आती है और वेलक्रो वाली भी आती है. मैंने मोस्टली जो नैपीज बाय करी थी वो वेलक्रो वाली करी थी, क्योंकि वो बहुत इजी होता है बच्चे को पहनाने में. एंड जब भी मैं बाहर लेके जाती थी बच्चे को तो फिर मैं उस टाइम पे डाइपर पहनाती थी. वेरी इंपॉर्टेंट डिस्कशन इज अबाउट वार्डरोब एसेंशियल्स और यू कैन से क्लोदिंग. सो क्लोदिंग में जो मेरे टिप्स हैं वो यही है कि हमेशा बच्चे के लिए ऐसे कपड़े आप खरीदेंगे जिसमें फ्रंट में बटन्स हो, क्योंकि बच्चा बहुत डेलिकेट होता है स्टार्टिंग में और हमें पता भी नहीं होता कि बच्चे को कैसे हैंडल करना है, हम कैसे कपड़े पहनाएं. तो बहुत ईजी रहता है अगर आप बटन्स वाले कपड़े लेंगे. इवन जो आप इनर बाय करेंगे, जो वेस्ट बाय करेंगे बच्चे के लिए, वो भी कॉटन की आती है और उसमें बटन्स होते हैं. तो आप वही वाली कोशिश करेंगे बाय करने की. तो फर्स्ट थिंग इज कॉटन वेस्ट, दैट शुड बी अ बटन वन, फ्रंट बटन. सेकेंड थिंग इज अगर विंटर्स है तो आपको वार्मर्स लेने हैं, और वार्मर्स भी मैं यही सजेस्ट करूंगी कि बटन्स वाले लें स्टार्टिंग में, ताकि आप बच्चे को इजीली पहना भी सके और बच्चा भी कंफर्टेबल रहे. एंड थर्ड थिंग इज ऑलवेज बाय लूज क्लोथ्स फॉर योर बेबी. थोड़े लूज क्लोथ्स लेंगे क्योंकि स्टार्टिंग में बच्चे की इतनी मूवमेंट नहीं होती है, बच्चा बेड पे होता है. तो जितने लूज क्लोथ्स होंगे, लूज मीन्स कंफर्टेबल एज वेल एज लिटिल बिट लूज क्लोथ्स, ताकि बच्चा इजी कंफर्टेबल रह सके. थर्ड थिंग आई विल सजेस्ट यू टू ऑलवेज बाय फुल स्लीव्स क्लोथ्स फॉर योर बेबी. अगर आप क्योंकि मम्मी न्यू बॉर्न बेबी है वो एनवायरमेंट से इतना इजीली अडाप्ट नहीं करता है, थोड़ा टाइम लगता है बच्चे को, तो उसकी स्किन पे किसी तरह के कोई रैशेज ना हो और सेकेंडली मॉस्किटो बाइट्स ना हो. तो आई विल ऑलवेज सजेस्ट यू कि आप हमेशा फुल स्लीव्स के कपड़े बनाएं बच्चे को स्टार्टिंग में. वन मोर थिंग आई वांट टू सजेस्ट दैट प्लीज डोंट बाय जिपर क्लोथ्स, बिकॉज बच्चा लेटा रहता है तो उसके यहाँ पे नेक के एरिया में जिप लगने के चांसेस हैं. तो जिप अवॉइड करिए, लेकिन आप फ्रंट बटन क्लोथ्स जरूर बाय करिए. पी सेट, ये फ्रंट बटन टू पी सेट है और इनको जबला भी बोलते हैं, और टी शर्ट और आप पजामी बोल सकते हैं. ये मैंने जीरो ब्रांड की ली थी और ये स्पेशली न्यूबॉर्न एसेंशियल्स के लिए होती है और बहुत सॉफ्ट फैब्रिक होता है इसका. और हमेशा क्लोथ्स ऐसे बाय करें जो कंफर्टेबल हो और थोड़े लूज फिटिंग हो. एंड ये ऐसे आप देख सकते हैं, इनके ऐसे पेयर्स आते हैं, तो आप ये पहले से बाय करके रख सकते हैं. इसको वॉश करके, अच्छे से आयरन करके और स्टरलाइज्ड कैबिनेट्स में आप रखिए. इसके बाद सेकेंड थिंग इज अगर विंटर्स हैं तो वार्मर के ऊपर आप ऐसे रॉम्पर्स जरूर बाय करें. मेरे डॉक्टर्स मुझे सजेस्ट करते थे पीडियाट्रिक्स की रॉम्पर्स बाय करें, जिसमें आगे फ्रंट में मिटन्स भी हैं और सॉक्स भी हैं, तो ताकि बेबी पूरा फ्रंट में कवर्ड रहे. सेकेंडली इसमें ये बेनिफिट है कि यहाँ पे इसमें बटन्स होते हैं, तो इजीली आप बच्चे का डायपर या फिर नैपीज चेंज कर सकते हैं, आपको पूरे क्लोथ्स उतारने की जरूरत नहीं है. ये ऐसे हाफ टाइप के रॉम्पर्स भी आते हैं, आप इसके नीचे बच्चे को पजामी भी पहना सकते हैं. द नेक्स्ट थिंग इज मिटन्स, सॉक्स एंड कैप्स. सो मिटन्स आर वेरी इंपॉर्टेंट, बिकॉज न्यू बॉर्न बेबीज जो होते हैं ना, वो अपना फेस स्क्रैच करते हैं या फिर अपनी फिंगर्स को माउथ में ले जाते हैं. तो उस चीज को अवॉइड करने के लिए आप ऐसे मिटन्स पहना सकते हैं बच्चे को. ये ऐसे मैंने पेयर्स में लिए थे, दिस आई हैव बॉट फ्रॉम मदर केयर. और मैं आपको यही सजेस्ट करूंगी कि जब बच्चे का प्ले करने का टाइम है तब आप ये मिटन्स बच्चे को ना पहनाएं, क्योंकि उसकी फिंगर्स की एक्टिविटीज रुक जाएंगी. लेकिन जब बच्चा सो रहा है या फिर बच्चा अपनी फिंगर्स माउथ में ले रहा है, तो उस टाइम पे आप ये मिटन्स यूज कर सकते हैं. आई वॉन्ट टू शो यू इज दिस बूटीज. ये ऐसे अंदर से भी फैब्रिक की होती हैं, ये बहुत सॉफ्ट होती हैं और बहुत क्यूट है. ये आप जरूर अपने बच्चों को पहनाएं. दिस इज नॉट एसेंशियल बट दिस इज मोस्ट लाइकली यू कैन बाय इट. वेरी सॉफ्ट टॉवल. और जो भी आप टॉवल बाय कर रहे हैं उसमें हमेशा एक हुडी वाला टॉवल आता है, ताकि बच्चे के हेड को आप आराम से ड्राई कर सके. और टॉवल हमेशा आप दो टॉवल जरूर बाय कर लीजिएगा. और हम आपके साथ ये क्लोथ्स डिस्कस करें, ये आप दो से तीन पेयर हर क्लोथ्स के लेके रखिए. और पजामी आई विल सजेस्ट यू, पजामी या लोज जो भी आप ले रहे हैं, वो 6 से 7 पजामी आप अपने बच्चों के लिए लेके जरूर रखें. गाइस जो मैंने ये थिन कॉटन शीट्स और ब्लैंकेट्स आपको बोले हैं, ये अगर कॉटन शीट्स जो है, या 5 से 6 कॉटन शीट्स जरूर अपने पास रखिए स्टार्टिंग में. ये बहुत काम आती है, एक तो नीचे बिछाने के भी काम आती है, सेकेंडली बच्चे को कवर करने के लिए भी काम आती है.
और ब्लैंकेट्स आप एक थिन ब्लैंकेट बाय करिए, ताकि जब भी आप बच्चे को बात करके रूम में लेके आ रहे हैं तो आप बच्चे को ब्लैंकेट से कवर कर सके। और जो क्विल्स हैं बेडिंग के लिए, वो आई सजेस्ट यू टू बाय वन और टू क्विल्स, दैट इज एनफ फॉर स्टार्टिंग। कैटेगरी इज बेदिंग एंड क्लीनिंग। उसके लिए सबसे पहले आपको चाहिए एक बाथ सीट, और इनिशियली आई वुड सजेस्ट यू टू बाय अ बाथ टब फॉर अ स्मॉल बेबी। एंड बाथ सीट इज परफेक्टली फाइन। मैंने मिमी ब्रांड की बाथ सीट बाय करी थी, और हमेशा इन बाथ सीट में ना आप देखेंगे एक बेल्ट होती है, तो ये जो बेल्ट होती है ये बेबी को इजीली प्रोटेक्ट कर लेती है, ताकि आप बच्चे को आराम से बात करा सके। और उसमें क्या बच्चा होता है लाई डाउन पोजिशन में होता है। और गाइज आई विल डू स्पेसिफिक वीडियो ऑन बाथिंग इफ यू वॉन्ट, और ये प्रॉपर मैं सीट इसमें आपको डेमोन्स्ट्रेट करके दिखा सकती हूँ। एंड इफ यू वॉन्ट मी टू डू दैट वीडियो प्लीज कमेंट बिलो। एंड गाइज हियर इज अ रिमाइंडर एज वेल, अगर आप न्यू है मेरे चैनल में, आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, तो प्लीज प्रेस दैट सब्सक्राइब रेड बटन एंड लाइक दिस वीडियो अगर आपको अभी तक ये वीडियो अच्छी लगी है। एंड प्लीज कमेंट बिलो इफ यू वॉन्ट मी टू डू एनी स्पेसिफिक वीडियो। नेक्स्ट इज बेबी बॉडी वॉश एंड शैम्पू। इसमें मैंने स्टार्टिंग में 15 डेज मैंने कोई भी सोप यूज नहीं किया था स्पेसिफिकली। मैं आपके साथ यही शेयर करना चाहती हूँ, मैंने बेसन या कर्ड यही सब यूज किया था, बट आफ्टर 15 टू 20 डेज आई एम स्टार्टिंग यूजिंग इट। मैंने स्टार्टिंग में सबसे पहले सेवामेड यूज किया था बॉडी वॉश के लिए, एंड आफ्टर दैट मैंने मदर केयर के सारे प्रोडक्ट्स यूज करे हैं एंड कीकू के प्रोडक्ट्स यूज करे। कीकू का शैम्पू और कीकू का बॉडी वॉश बहुत अच्छा है, एंड मदर केयर का मैंने बबल वॉश यूज किया है, एंड आई विल मेक अ सेपरेट वीडियो ऑन दीज बेबी प्रोडक्ट्स, सो इफ यू वॉन्ट मी टू डू दैट प्लीज कॉमेंट। बेबी मसाज ऑयल एंड क्रीम। मसाज ऑयल में आपको यही सजेस्ट करूंगी कि आप आलमंड ऑयल या फिर कोकोनट ऑयल यूज करें, एंड यू कैन यूज ऑलिव ऑयल एज वेल। जो मेरे को पर्सनली मेरे पीडियाट्रिक्स में सजेस्ट किया था वो सजेस्ट किया था कोकोनट ऑयल, बट स्टार्टिंग में मैंने देसी घी से बच्चे की मसाज करी थी, तो इट इज टोटली अप टू यू कि आप क्या चीज यूज करना चाहते हैं। एंड देसी घी इज द बेस्ट बाय फार। फर्स्ट मोस्ट इम्पॉर्टेंट बेबी केयर थिंग इज सैनिटाइजर, नॉट ड्यूरिंग दिस पैंडेमिक बट अदरवाइज एज वेल। सैनिटाइजर हमेशा यूज करें जब भी बच्चे को आप होल्ड कर रहे हैं, और कोई भी आप देखेंगे हॉस्पिटल में बच्चे से मिलने आता है तो सैनिटाइजर इज द फर्स्ट थिंग जो अप्लाई करनी चाहिए, एंड उसके बाद ही आप बेबी के क्लोज आए। देखिए सेकेंड इम्पॉर्टेंट थिंग इज बेबी थर्मोमीटर, बिकॉज बेबी के टेम्परेचर को मॉनिटर करने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है थर्मोमीटर, बिकॉज आप कोई भी मेडिसिन बच्चे को नहीं दे सकते अंटिल एंड अनलेस यू नो द एग्जैक्ट बॉडी टेम्परेचर। तो इसीलिए आप डिजिटल थर्मोमीटर लें, और अदरवाइज यू कैन बाय इंफ्रारेड थर्मोमीटर एज वेल। नेल कटर एंड सीजर। नेल कटर आप जरूर बाय करें, बहुत छोटे नेल कटर्स आते हैं स्पेसिफिकली बच्चों के नेल्स कट करने के लिए, बहुत सॉफ्ट भी होती है उनकी आउटर कवरेज, और तो आप वो जरूर बाय करें, बिकॉज बेबी को मैंने आपको बताया कि हैंड्स फेस पे स्क्रैच करते हैं बेबीज अपने फेस को हैंड से, तो कोई भी तरह का स्क्रैच ना बढ़ जाए, अपने आप को हार्म ना करें, तो बहुत इंपॉर्टेंट है कि हम बेबीज के नेल्स कट करें। सो नेल कटर एंड नेक्स्ट इज हेयर ब्रश। बच्चे के हेयर ब्रश करने के लिए आपको छोटा सा हेयर ब्रश तो लेना ही पड़ेगा, बहुत सॉफ्ट उसके क्लोथ बेबी क्लोथ वॉश करने के लिए बहुत जेंटल बेबी डिटर्जेंट्स आते हैं, आप वो जरूर बाय करें। नेक्स्ट कैटेगरी इज बेबी फीडिंग कैटेगरी। इसमें अगर सबसे पहले आपको बिब्स जरूर बाय करनी है, ऐसे स्मॉल साइज की बिब्स आती हैं, ये मैंने मदर केयर से बाय करी थी, दिस इज स्पेसिफिकली फॉर न्यू बॉर्न बेबीज। इसमें ऐसे यहाँ पे वेलक्रो होता है, ये पेयर्स में आती है, तो आप ये जरूर 2 से 3 बिब्स तो इनिशियली बाय करें। एक तो बच्चा जब बर्प लेता है फीड करने के बाद तब ये हेल्पफुल है, एंड सेकेंडली टू अवॉइड एनी काइंड ऑफ स्पिल आउट्स बिब्स बहुत इंपॉर्टेंट है। बच्चे के क्लोथ्स डर्टी नहीं होते हैं तो बिब्स इज अ मस्ट हैव। अगर आप अभी नहीं लेंगे तो डेफिनेटली आपको लेना ही पड़ेगा बाद में भी, ठीक है। तो बिब्स के अलावा आप एक सॉफ्ट मसलिन क्लॉथ हमेशा अपने पास रखें, या फिर ऐसे नैपकिन्स ले लें, क्योंकि जब भी आप बच्चे को फीड कराएंगे उसके बाद बच्चे का माउथ क्लीन करना बहुत इंपॉर्टेंट है, स्पेशली दीज कॉर्नर ऑफ द लिप्स। तो बहुत सॉफ्ट मसलिन क्लॉथ ले लें, या फिर नैपकिन्स आते हैं आप वो भी ले सकते हैं। नेक्स्ट थिंग इज अगर आप बच्चे को बॉटल फीड कराना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको फॉर्मूला मिल्क चाहिए होगा,
एंड उसके बाद अगर आपकी सिजेरियन डिलीवरी भी है और आप स्टार्टिंग से ही बच्चे को ब्रेस्ट फीड नहीं करा रहे हैं, आपको कुछ आवर्स का गैप चाहिए, तो उसके लिए भी हॉस्पिटल में भी फॉर्मूला मिल्क जो है वो नर्सेस स्टार्ट कर देती हैं फॉर स्टार्टिंग फ्यू आवर्स. तो आप नर्सेस से पूछ सकते हैं कि वो कौन सा फॉर्मूला मिल्क दे रही है बच्चे को, तो आप वो भी दे सकते हैं. अदरवाइज मैंने नैनप्रो लिया था बिकॉज इनिशियली मेरे बच्चे को नैनप्रो ही दिया गया था हॉस्पिटल में. एंड थर्ड यू विल नीड बॉटल्स. बॉटल्स पे और स्टरलाइजर पे मैंने एक स्पेसिफिक वीडियो करी है गाइस, आप वो देख सकते हैं. एंड अपार्ट फ्रॉम दिस यू नीड स्मॉल स्पून, या आप चांदी का भी स्पून यूज कर सकते हैं, और अगर आपके पास नहीं है तो कोई भी छोटे साइज का स्पून और छोटे साइज की एक बाउल आपको चाहिए होगी अगर आप बॉटल फीड नहीं करा रहे हैं बच्चे को, और आप स्पून से अगर बच्चे को मिल्क फीड कराना चाहते हैं तो. दिस वॉज माई बिग लिस्ट फॉर आर स्मॉल लिटिल वंस. And I hope I've covered all the necessary things which are required for the newborn baby. And you can definitely add on more things according to your comfort and your lifestyle. And secondly, if you want me to do more videos regarding this the stuff, then please comment below. And if you like this video, please press the like button and subscribe to my channel if you haven't subscribed yet. And press the notification bell icon so that you get notified every time I upload any video. And I will be coming up with more videos of some mom essential stuffs and how to handle the tantrums of a toddler. So stay tuned guys. See you.